अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कैमरे से अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन भी प्रेस करें ताकि इस तरह की यूजफुल इन्फॉर्मेशन आप तक डेली बेसिस पर पहुंचती रहे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक खुशखबरी दूंगा कि यूनाइटेड मोटर्स पाकिस्तान में एक मेहरान की तर्ज पर गाड़ी लॉन्च करने का फैसला किया है। यूनाइटेड मोटर्स पाकिस्तान ने चाइनीज कंपनी के साथ इश्तराक किया है और ये पाकिस्तान में सेकंड लार्जेस्ट कार प्रोड्यूसर है और इन्होंने लाहौर में अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भी इनका अंडर कंस्ट्रक्शन है जो कि 2018 के अप्रैल में काम करना शुरू कर देगा और लोकली तौर पर यह गाड़ी तैयार की जाएगी चाइनीज टेक्नोलॉजी की मदद से। ये 800 सीसी कार यूनाइटेड मोटर्स तैयार कर रही है जिसका ब्रांड नेम भी यूनाइटेड रखा गया है। इसके अलावा एक पिकअप लोडर भी यूनाइटेड मोटर्स तैयार कर रही है चाइनीज कंपनीज के इश्तराक से जो कि 1000 सीसी होगा और लोडिंग के पर्पसेस के लिए यूज किया जा सकेगा। तो इसके मैनेजिंग डायरेक्टर ने बताया कि 800 सीसी कार जो है वो मेहरान की शेप में तो है लेकिन इसमें सिक्योरिटी की सेफ्टी की मेजर्स उससे कहीं ज़्यादा हैं और इसमें एडिड फीचर्स हैं मॉडर्निटी के हवाले से। तो इसकी जो लॉन्चिंग है वो 2018 में की जानी है। 2018 के एंड तक ये गाड़ी मार्केट में अवेलेबल होगी। इसके अलावा सुजुकी मेहरान है वो 2018 में सुजुकी कंपनी ने अनाउंस किया है कि वो इस मॉडल को ख़त्म करने जा रही है और तकरीबन 39-40 साल से ये जो मॉडल है सुजुकी का बहुत ही फेमस और पॉपुलर जो कि मिडिल क्लास के लिए बहुत ही इकोनॉमिकल था, कंपनी इसको ख़त्म करने जा रही है और इसकी जगह वो नया मॉडल नई गाड़ी सुजुकी ऑल्टो लॉन्च करने जा रही है जो कि 660 सीसी होगी और ये तकरीबन 2018 के फर्स्ट क्वार्टर में लॉन्च कर दी जाएगी। दोस्तों, ये यूनाइटेड मोटर्स की गाड़ी जो है ये चाइनीज कंपनीज के इश्तराक से है और चाइनीज कंपनीज पहले ही जियांगनन PT नामी गाड़ी चाइना में सेल कर रही है जो बिल्कुल ही मेहरान की शेप में है जिसकी कीमत 2,50,000 रुपये है। तो यूनाइटेड मोटर्स ने अभी तक अपनी इस नई आने वाली मेहरान लाइक कार की कीमत रिवील नहीं की है, ओपन नहीं की है कि कितने की होगी, लेकिन इतना अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि चाइनीज कंपनीज के इश्तराक से बनने वाली ये गाड़ी यकीनी तौर पर मेहरान गाड़ी से बहुत ही सस्ती होगी और तकरीबन 3-3.5 लाख में शायद ये अवेलेबल हो। लेकिन हतमी तौर पर इसके बारे में अभी तक कंपनी ने अनाउंस नहीं किया कि इसकी प्राइस कितनी है। लेकिन ये गाड़ी क्योंकि लोकल मार्केट में तैयार हो रही है तो इसलिए लोकल जो कंपनीज हैं जो कंपटीशन है वो अराइज होने के चांसेस हैं और पाकिस्तानी मार्केट में एक हेल्दी कंपटीशन अराइज होने के चांसेस हैं क्योंकि गाड़ी की प्रोडक्शन में बहुत ही कम पाकिस्तान में काम हो रहा है और इस हवाले से यूनाइटेड मोटर्स को पाकिस्तान में 3S डीलर्स भी रिक्वायर्ड हैं जो इस टीम मेहरान लाइक यूनाइटेड कार्स और पिकअप्स के लिए को प्रमोट करें और सेल के लिए अपनी जो उनकी रिक्वेस्ट है वो उनको चाहिए। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो कैंडी से लाइक करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।